दोस्तों देखिए डॉक्टर साहब कितना अच्छा ट्रीटमेंट कर रहे हैं। देखिए दोस्तों, कमाल का ट्रीटमेंट है ये। देखिए कैरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट है। पीठ के दर्द के लिए डॉक्टर साहब आराम से। और डॉक्टर साहब के बारे में आपका क्या विचार है, कमेंट करके जरूर बताइएगा दोस्तों। और लाइक और शेयर जरूर कीजिए। डॉक्टर साहब को आराम से डॉक्टर साहब को कोई तकलीफ ना हो और घर पर प्रैक्टिस ना करें। ट्रेन डॉक्टर से ही इलाज करवाए दोस्त। ये देखिए देखिए देखिए, गजब गजब का ट्रीटमेंट है, गजब का ट्रीटमेंट है। जब पेशेंट स्माइल देता है तो समझिए कि इलाज अच्छा हो रहा है, बहुत अच्छा हो रहा है। और डॉक्टर साहब भी बहुत अच्छे से इलाज कर रहे हैं। आपका क्या विचार है, आप कमेंट जरूर कीजिए दोस्त। गजब का ट्रीटमेंट देते हैं डॉक्टर साहब और स्मार्ट ट्रीटमेंट देते हैं।